नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको सूरज नेम का रिंगटोन बनाकर देने वाले हैं और डाउनलोड भी करके दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बनाने के लिए क्या करना होगा, गूगल पे सूरज, पहले आपको गूगल पे लिखना है सूरज। सूरज देख सकते हो, सूरज नेम रिंगटोन और FDMR, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों बस आपको करना क्या है, सर्च करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सर्च करोगे तो आपको फर्स्ट वाला वेबसाइट पे ये वाला लिंक मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हो। तो ये वाला जो वेबसाइट आपको दिखाई दे रहा है ना, फर्स्ट वाले, यहाँ पे आपको बस क्लिक करना होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्लिक करते हैं। तो दोस्तों मैं जैसे लिंक पे क्लिक करता हूँ तो ये क्रोम पे रीडायरेक्ट हो जाता है। तो क्रोम पे देख सकते हो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। फिर देख सकते हो सूरज जी, देख सकते हो यहाँ पे सूरज जी प्लीज़ पिकअप द फ़ोन, यहाँ पे लिखा है। सॉरी एक मिनट, यहाँ पे मैं इसको कट कर देता हूँ। देख सकते हो गाइस, यहाँ पे देख सकते हो सूरज जी प्लीज़ पिकअप द फ़ोन, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो सूरज नेम का रिंगटोन आ चुका है, ये वाला। तो बस दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको बस नीचे जाना होगा और जैसे आप नीचे जाओगे तो देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है। तो बस दोस्तों डाउनलोड पे आपको क्लिक करना होगा। फिर क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हो यहाँ पे आप प्ले भी कर सकते हो और यहाँ पे आप थ्री डॉट पे क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हो। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो लाइक मारो, चैनल पे नए सब्सक्राइब मारो दोस्तों। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो धन्यवाद।